सो गाइस हमारे गेम के अंदर स्कॉर्पियो एन आ चुकी है और भाई हमारी गेम के अंदर हल्क कैरेक्टर आ चुका है और लड़की का भी कैरेक्टर आ चुका है। और भाई ये बड़ा वाला जो प्लेन दिख रहा है ना वो भी चलाने को आ चुका है। जिसको अगर इस सभी के चिट कोड चाहिए तो भाई कमेंट करो, उस वीडियो के अंदर आ जाएंगे। भाई स्कॉर्पियो एन का चिट कोड है 5309 डायल करते ही स्कॉर्पियो एन आ जाएगी हमारी। कितनी बढ़िया दिख रही है भाई, ठीक है। इसके ऊपर बैठ के देखता हूँ कैसी है। ग्रीन कलर में है भाई हमारी स्कॉर्पियो एन, गजब लग रही है भाई। भाई लाइक कमेंट करना और भी चीज़ों को चीज़ को चाहिए भाई कमेंट करो और लाइक करो।